हेलो दोस्तों, मैं गुरु इलेक्ट्रॉनिक्स से दोस्तों आज फिर मैं आपके लिए एक लेटेस्ट वीडियो लेकर आया हूँ। दोस्तों आज हमारे पास LG का CRT TV आया हुआ है। दोस्तों ये 21 इंची है, फ्लैट है। और दोस्तों इसमें कमी क्या है, कस्टमर का कहना है दोस्तों इसमें कि आवाज़ आ रही है दोस्तों इसके अंदर, मगर पिक्चर नहीं आ रही है, सिर्फ आवाज़ ही आवाज़ आती है दोस्तों, स्क्रीन नहीं आ रही है। आइए चलिए खुद चला के देख लेते हैं इसमें क्या कमी है क्या नहीं है। देखिए दोस्तों, ये हमारी इसकी तार है। ये हमारी तार है और ये स्विच है दोस्तों, इसे ऑन कर दिया है। देखिए इसके अंदर लाइट भी आ चुकी है। और दोस्तों देखिए दोस्तों, आवाज़ स्क्रीन दोस्तों नहीं आई है अभी। देखिए चलिए ये भी ऑडियो वीडियो के दोस्तों लीड लगा के देखते हैं। देखिए दोस्तों, ये भी हमारा ऑन हो गया है। और ये देखिए हमने ऑडियो वीडियो की लीड भी लगा दी है। यहाँ देखिए ये रही हमारी आध्यात्मिक सांस्कृतिक धरोहर और जवाहरात। देखिए इसके अंदर साउंड भी आ रहा है। अभी मैं आपको साउंड बढ़ा के दिखाता हूँ। ये देखिए हमारा सेटअप बॉक्स है दोस्तों, वॉल्यूम का बटन दबाते हैं। समाज की समग्र शक्ति मानव कल्याण के लिए हो। हमारे पूर्वजों ने प्रार्थना भी की थी, कृधि न उद्धारण चरथाय जीव से, प्रत्येक व्यक्ति को उन्नति और सुखद जीवन के लिए। दोस्तों इसके अंदर साउंड तो आ रहा है और साउंड तो बढ़िया आ रहा है, मगर वीडियो वगैरह नहीं आ रही है दोस्तों। इसमें देखिए ना तो कहीं AB वगैरह भी लिखा हुआ आ रहा है यहाँ पे। बनाकर हम विकसित भारत का फूल खिला सकें। आज आप सबके बीच मुझे तो चलिए दोस्तों इसको चेक करते हैं। जब तक जो मेरे चैनल पर दोस्तों नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें दोस्तों, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे दोस्तों। चलिए दोस्तों टीवी को घुमाते हैं। देखिए दोस्तों, हमने टीवी इधर घुमा लिया है और ये हमारी ऑडियो वीडियो की लीड लगी हुई थी। चलिए इसे निकाल देते हैं। और दोस्तों प्लेट को भी आगे की तरफ खिसकाना पड़ेगा, बाहर निकालनी पड़ेगी। चलिए दोस्तों, जब मैं प्लेट आगे को खिसका देता हूँ। देखिए दोस्तों, हमने प्लेट पलट ली है। ये हमारा मीटर है, इसको दोस्तों हम 600 वोल्ट पर सेट कर देंगे। और ये हमारा कॉमन तार है ग्राउंड का दोस्तों, इसको अर्थिंग में लगा देंगे ताकि हमें अर्थ मिलता रहे। और अब ये हमें दोस्तों इसमें चेक क्या करना है, हमें चेक करना है दोस्तों, हमें 110 वोल्ट की सप्लाई हमारे EST पर जा रही है या नहीं जा रही है। इसके अंदर फॉल्ट ये है दोस्तों, क्योंकि जब तक EST ऑन नहीं होगी, मैं आपको इससे पहले वाली वीडियो में भी मैंने आपको पहले वाली वीडियो में भी मैंने आपको बताया है कि जब तक हमारी EST ऑन नहीं होगी दोस्तों, तब तक हमारी स्क्रीन नहीं आएगी। तो दोस्तों सैमसंग का टीवी था, ये दोस्तों LG का टीवी है। देखिए इसमें प्लग लगा देता हूँ मैं। ये देखिए दोस्तों, इसके अंदर लाइट आ चुकी है हमारी। ये देखिए टीवी भी हमारा दोस्तों चालू हो चुका है। तो देखते हैं सप्लाई दोस्तों, चेक कर लेते हैं एक बार। ये देखिए हमारा, ये दोस्तों हमारा 1 टन का डायोड लगा हुआ होता है। देखिए ये देखिए यहाँ पे 115 वोल्ट दोस्तों यहाँ बना रहा है ये। और यहाँ से दोस्तों एक रेजिस्टेंस लगी होती है। ये देखिए ये दोस्तों रेजिस्टेंस पे सप्लाई नहीं जा रही है, इस साइड आ रही है दोस्तों। ये रेजिस्टेंस आउटपुट में सप्लाई निकाल ली है, जिसका प्रिंट दोस्तों यहाँ से पकड़ते हुए अगर हम जाएंगे, ये देखिए प्रिंट यहाँ से पकड़ेंगे। और ये हमारे जो EST का है B+ लिखा हुआ होता है ना दोस्तों, इस पे जाता है दोस्तों। ये जब तक हमारे यहाँ पे वोल्टेज नहीं जाएंगे तो हमारी EST नहीं बनेगी। और जब तक EST नहीं बनेगी दोस्तों, तो EST जब तक ऑन नहीं होगी, हमारी EST नहीं बनेगी, तब तक हमारे वर्टिकल पे भी सप्लाई नहीं जाती है। 14 वोल्ट माइनस 14 वोल्ट प्लस वाली दोस्तों, वो दोनों सप्लाइयाँ नहीं जाएंगी जब तक EST ऑन नहीं होगी। और जब तक EST ऑन नहीं होगी तो तब तक स्क्रीन नहीं आ सकती दोस्तों हमारे टीवी में।
तो चलिए दोस्तों, इसलिए ज़्यादा वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं खींचता हूँ दोस्तों, पॉइंट पर सीधे पॉइंट पर दोस्तों आपको बताता हूँ मैं, इसीलिए ताकि ज़्यादा घुमाने फिराने वाली बात नहीं है और वीडियो को लंबा करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, ताकि ये घुमाओ यहाँ घुमाओ वहाँ घुमाओ। दोस्तों मैं सिर्फ आपको अपने पॉइंट पे दोस्तों ये दिखाता हूँ कि कहाँ पे आपको चेक करना है दोस्तों, सीधे, ताकि आप कोई भी फॉल्ट को ना ज़्यादा समय पर करते हुए बेकार करते हुए दोस्तों हर 2 मिनट में उसके सप्लाई को बना सकें, टीवी बना सकें अपना। तो चलिए दोस्तों, ये रेजिस्टेंस हम इसको निकाल के चेक कर लेते हैं एक बार। रेजिस्टेंस दोस्तों ख़राब ही है। देखिए दोस्तों, ये हमने रेजिस्टेंस निकाल ली है, ये देखिए आपको दिख रही हो तो ये देखिए। चलिए दोस्तों, इसको एक बार कंटिन्यूटी पे ले जाकर चेक कर लेते हैं दोस्तों मीटर को। और देखिए, इसको सिंपल सा तरीका है दोस्तों इसको चेक करने का। कंटिन्यूटी पे ले जाएंगे दोस्तों, इसका ब्रजर बजेगा, ये देखिए दोस्तों, ये रेजिस्टेंस ख़राब है। चाहो तो आप इस रेजिस्टेंस को दोस्तों चेंज भी कर सकते हो, चाहो तो इस पर जंपर मार सकते हो दोस्तों। अगर आपके पास रेजिस्टेंस नहीं है तो आप हल्का सा 1 तार का, पतले तार का आप जंपर मार सकते हो दोस्तों, 1 तार 2 तार का, उससे भी दोस्तों ये चल जाएगा। मगर दोस्तों इसके उड़ने का भी ना कोई कारण ज़रूर होता है। चलिए आपको प्लेट पलटता हूँ मैं, अब आपको दिखाता हूँ कि इसको उड़ने का कारण क्या है दोस्तों। ये देखिए, अब मैंने ये प्लेट पलट दी है, आपको मैं दिखाता हूँ गौर से, अगर दिख रहा हो तो। यहाँ पे देखिए दोस्तों, एक ये देखिए, गौर से देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे ना मेरी उंगली के पास दोस्तों, ये देखिए, मैं मीटर से दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, यहाँ पे एक दोस्तों पीएफ लगा होता है, जो हमारा पीएफ ना ये जल चुका है। ये देखिए, इस पीएफ के जलने से दोस्तों ये रेजिस्टेंस उड़ी हुई है, वरना ये रेजिस्टेंस नहीं उड़ती जल्दी। ये पीएफ उड़ गया है हमारा, इसकी वजह ये शॉर्ट हुआ है, उसकी वजह से वो रेजिस्टेंस भी उड़ गई है दोस्तों हमारी। तो चलिए दोस्तों, ये पीएफ भी हमारा चेंज करना पड़ेगा। ये 2K का पूरी सेट, तो 2K का दोस्तों ये 2KV का पीएफ होता है। आइए इसे भी निकाल लेते हैं दोस्तों। वो भी दोस्तों नया लगा देंगे हम। ये देखिए दोस्तों, ये जला हुआ टुकड़ा निकला हुआ है बिल्कुल, ये देखिए, ये हमारा जला हुआ टुकड़ा है, बिल्कुल जल चुका था ये पीएफ। चलिए दोस्तों, इसके नया पीएफ लगा देंगे दोस्तों इसको। देखिए दोस्तों, ये हमने पीएफ ले लिया है दोस्तों एक ये। चलिए इसको लगा देते हैं यहाँ पे। इसको लगाने के बाद दोस्तों उस रेजिस्टेंस को भी लगाएंगे, तो दोस्तों अपना सेट चालू करके फिर देखेंगे। चलिए इस पर टाका लगा देते हैं दोस्तों। ये लो दोस्तों, हमने इसमें पीएफ लगा दिया है दोस्तों इसके अंदर। अब चलिए दोस्तों, ये रेजिस्टेंस हमारी, मेरे पास अभी फ़िलहाल दोस्तों ये रेजिस्टेंस है नहीं,
ये वाली। मैं इस पे क्या करूँगा, एक तार का जंपर मार के दोस्तों इसको ओके कर दूँगा, क्योंकि इससे भी हमारा सेट चालू हो जाएगा। देखिए दोस्तों, ये हमने जंपर मार दिया है। ये देखिए यहाँ पे ये जंपर मार दिया दोस्तों। जंपर मारने से सेट चालू हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें और फर्स्ट क्लास चलेगा दोस्तों। आइए चलिए रेजिस्टेंस लगा देते हैं। देखिए दोस्तों, हमने रेजिस्टेंस भी लगा दी है और दोस्तों यहाँ पे ये पीएफ भी दोस्तों लगा दिया है। आइए अब हम इसको दोस्तों चालू करके देखते हैं हमारा सेट चालू होता है या नहीं होता है। नहीं चालू होगा तो फिर आगे भी देखेंगे। वैसे तो चालू हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है दोस्तों। इस मैंने स्विच ऑन कर दिया। यहाँ देखिए लाइट दोस्तों यहाँ आ चुकी है यहाँ पे मेरे। और अब चलिए सप्लाई, एक बार सप्लाई वगैरह देख लेते हैं। यहाँ तो देखिए दोस्तों बोल्ट आ ही रहे थे। 600 वोल्ट पर कर देते हैं पहले। यहाँ देखिए 112 वोल्ट दोस्तों बन रहे हैं। और ये रेजिस्टेंस के देखिए इस तरफ भी दोस्तों 112 वोल्ट बन चुके हैं दोस्तों। अब हमारी देखिए EST बनी है या नहीं बनी है दोस्तों, EST भी चेक कर लेते हैं एक बार। ये देखिए दोस्तों EST को चेक यहाँ पर चेक करते हैं हमारे। यहाँ देखिए 28 वोल्ट के समथिंग देखिए 14, 28, 27 वोल्ट देखिए दोस्तों बना रहा है। ये देखिए दोस्तों हमारा टीवी ऑन हो चुका है दोस्तों। ये देखिए 26, 27 वोल्ट 28 वोल्ट के समथिंग दोस्तों बनाता है। चलिए अब एक बार इसको प्लेट को फिट कर देते हैं और फिर दोस्तों टीवी को चला के देखते हैं। देखिए दोस्तों हमने प्लेट फिट कर दी है। चलिए ऑडियो वीडियो की लीड भी लगा देते हैं और फिर दोस्तों टीवी आपको घुमा के इस तरफ चला के दिखाते हैं। तो चलिए दोस्तों इसे चला के देखते हैं। ये हमारा स्विच है, ये देखिए स्विच ऑन करता हूँ दोस्तों मैं। टीवी में लाइट दोस्तों आ चुकी है और देखिए टीवी हमारा चालू होता है। आपको याद होगा कुछ चौपाइयों को लेकर आपत्तिजनक टिप्पणी की थी और इस पर ही सवाल उठाए थे प्रचार करते धर्म के नाम पर पिछड़े दलितों को। दोस्तों टीवी हमारा फर्स्ट क्लास दोस्तों चालू हो चुका है। देखिए ये दोस्तों फ्लेक्सिबल है जो वो दोस्तों कैमरे में आती है थोड़ी बहुत, क्योंकि मोबाइल के कैमरे में दोस्तों ये फ्लेक्सिबल आती है। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छी लगे, ज़रा सी भी अगर दिल को छू जाए तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना और दोस्तों शेयर कर देना, ताकि किसी और के मिस्त्री को भी नए मैकेनिक है उनका लिए फ़ायदा हो चुके दोस्तों। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।